तेज दिमाग वाले ही इन आवाजों को गैस कर सकते हैं। जो इंसान खुद मेहनत करके दौलत कमाने की सलाहियत न रखता हो, ऐसे इंसान के हाथ में कभी दौलत नहीं देनी चाहिए। तो बताइए ये किसकी आवाज थी? ये कदीर खान की आवाज थी, जिसने पहचान लिया। सिर्फ वही लाइक करके कमेंट में ए लिखे। अब इस आवाज को भी पहचान कर दिखाओ। लो भैया, थुले दे दिए, टड़ा रहा नोट। नोट टड़ा रहा, थुले दे दो। तो बताओ ये किसकी आवाज थी? ये छोटा राजपाल की आवाज थी, जिसने एक बार में ही पहचान लिया। सिर्फ वही सब्सक्राइब करके कमेंट में डी लिखे।